यहाँ पे हमारा ग्रिड आ रही है, यहाँ पे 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 आ रही है। ये देखिए, कोई भी उठा करके देख लीजिए, कहीं से भी कुछ करके देख लीजिए, कोई लूज कांटेक्ट नहीं है। तो इस तरह से आप लोग जो है इसको कर सकते हैं रिपेयर। आप कहीं हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी मित्रों का MK इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, आज मेरे पास एक सैमसंग कंपनी का CRT टीवी आया है, 14 इंच का फ्लैट राउंड मॉडल है। और इसमें क्या है, जो दोस्तों पिक्चर तो आ रही है कि आवाज़ का इसमें प्रॉब्लम है। जो आप देख सकते हैं, मैंने आवाज़ फुल कर दिया है सेटअप बॉक्स से। यहाँ पे मैंने कॉर्ड भी लगा रखा है और कॉर्ड को अच्छी तरह से मैं हिला डुला के देख लिया, लेकिन टीवी का भी आवाज़ मैं साउंड बढ़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए, 95% पे मैंने कर दिया है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो अभी मैंने एक आवाज़ के मामला का वीडियो मैंने दिया था बेल्टेक का, जिसको कि आप दोस्तों ने देखा भी होगा। तो उसमें क्या प्रॉब्लम था वो तो आपने देखा होगा, अगर नहीं देखे हैं तो वो आप देख लीजिए जा करके। और मैं इसमें बताना चाहता हूँ कि जो हमारे भाई साहब आए हैं लेकर के, इनका कहना है कि ये इसमें आधी घंटे के बाद में आवाज़ आता है, और जब आवाज़ आ जाता है उसके बाद फिर तुरंत चालू करेंगे बंद करेंगे टीवी तो आवाज़ आ जाएगा, और फिर रात भर अगर बंद रहेगा टीवी तो फिर आधे घंटे लगता है इसको आवाज़ आने में। तो ऐसा ये क्या प्रॉब्लम है, ये आप देख सकते हैं। सैमसंग का ओरिजिनल टीवी है। तो आज मैं इसी को चेक करने वाला हूँ और देखने वाला हूँ कि इसमें आखिर इस तरह का फॉल्ट में कौन सा प्रॉब्लम होता है। तो चलिए आप लोग भी देखिए। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कमेंट्स करें, और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने दोस्तों के पास में वीडियो को फॉरवर्ड कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए फटाफट टीवी खोलते हैं, फिर हम देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों ये काफ़ी दिनों के बाद में टीवी खुला है, तो आप देख सकते हैं जो इसमें कितना डस्ट है। तो चलिए सबसे पहले इसको क्लीन करते हैं और फिर इसका प्रॉब्लम देखेंगे, चेक करेंगे। तो दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है, अब हम ये देखेंगे कि आखिर इसमें साउंड आधी घंटे के बाद क्यों आता है। इसका जो अपना स्पीकर है, अगर मैं उसका कनेक्टर यहाँ लगाऊं तो छोटा पड़ रहा है, तो इसमें मैं अपना एक अलग से स्पीकर लगा देता हूँ। चलिए दोस्तों, मैंने अपना एक अलग से स्पीकर लगा दिया है कि अगर साउंड आएगा तो हमें पता चल जाएगा। और इस सिचुएशन में मैं आपको दिखाऊं कि ये वीडियो हमारा इस पे चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बस साउंड नहीं आ रहा है। साउंड के लिए DC सप्लाई जो हमारा IC के ऊपर आ रहा है उसको हमें चेक करना है। एक प्राउड मेरा नेगेटिव के ऊपर और दूसरा प्राउड से हम DC 10 वोल्ट पे मीटर को सेट कर दिया है मैंने, आप देख सकते हैं। अब हमें ये देखना है कि इसका जो सप्लाई आ रहा है वो आ रहा कि नहीं। ये हमारा स्पीकर का हो गया और ये हमारा स्पीकर का हो गया। ये दोनों साइड से हमारा स्पीकर का हो गया। तो ये हमारा सप्लाई आ रहा है 12 वोल्ट।
ये आप देख सकते हैं 12 वोल्ट हमारा एसी के ऊपर पहुंच रहा है। ये 12 वोल्ट पहुंच रहा है। यहाँ पे शायद एक कैपेसिटर लगा होगा। ये कैपेसिटर है जो 12 वोल्ट सप्लाई पे है। ये कैपेसिटर हमारा देखिए यहाँ पे पॉजिटिव आ रही है। ये सप्लाई हमारा ओके है। यहाँ से यहाँ आया और यहाँ से ये कैपेसिटर है और कैपेसिटर से यहाँ आया और यहाँ से इस पिन के द्वारा यहाँ से एक जम्फर लगा रखा है और जम्फर के द्वारा यहाँ आया और यहाँ से इस एसी में 2 जगह पॉजिटिव सप्लाई मिलना चाहिए। तो दोनों जगह हमारा आप देख सकते हैं सप्लाई मिल रही है। फिर क्या दिक्कत हो सकता है, जबकि ये ग्रिड भी हमें बता रहा है। तो फॉल्ट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है ये भी। और चलिए चेक करते हैं, देखते हैं कि आखिर इसमें क्या दिक्कत है। जो एसी के ऊपर ग्रिड आ रहा है तो इसका मतलब एसी हमारा सही है। आप सुन सकते हैं। और इनका कहना है आधे घंटे के बाद में आता है आवाज़। तो अब हमें आगे का स्टेप जो चेक करना है वो हम आपको बताते हैं। तो आपने सुन लिया दोस्तों इसमें किस तरह से आवाज़ आया। अभी जैसे मैंने किट को पलटी किया उसी वक्त जो है इसमें आवाज़ आ गया। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि इसमें जो है कहीं ना कहीं से कुछ मिसिंग है, जिसके वजह से जो है ये इस तरह का फॉल्ट है। और जो मिसिंग है वो हमें कैसे पकड़ना है, चलिए वो देखते हैं। यहाँ पे हमारा ग्रिड आ रही है, यहाँ पे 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 आ रही है, यहाँ भी आ रही है, यहाँ भी आ रही है। ऑक्स इनपुट यहाँ ये ऑक्स इनपुट ऐसी है, यहाँ तक सही है। अरे तुम्हारे कोनो दोस्ती थे बहुजी, शायद इस सब जिले के। तो दोस्तों इसमें आवाज आ गया है। अब हमें करना क्या है, इसका जो ड्राई सोल्डिंग है सभी सोल्डिंग को स्टेप बाय स्टेप देखते हुए सभी को जो है सोल्डिंग करना है। और उसके बाद में एक बार हम इसका कंप्लीटली चेक करेंगे।
आपने देख लिया दोस्तों किस तरह से इसमें फॉल्ट था। तो इस तरह से आप लोग भी रिपेयर कर सकते हैं। जो आपने देखा कि इसमें मैंने क्या क्या काम किया है, तो ये आईसी का जो है सभी प्रिंट को मैंने रिसोल्ड किया है। इस आईसी का सभी पिन का रिसोल्ड किया है। जो इस आईसी पे सप्लाई आ रही है, मैंने सभी को अच्छी तरह से जो है, यहाँ पे जो है जो हमारा ये कनेक्टर लगा हुआ है टीवीएवी कॉर्ड का, यहाँ पे भी मैंने जो है अच्छी तरह से सोल्डिंग वगैरह कर दिया है। और अब जाकर के हमारा सेट ओके हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इस तरह का फॉल्ट आए तो आप लोग भी इसी तरह से रिपेयर कीजिएगा। अब आप देख सकते हैं मैं इसको चालू किया, कितना बढ़िया आवाज़ आ रहा है। अब कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा आवाज़ सुनाऊंगा तो कॉपीराइट आ जाएगा, इसलिए मैं आवाज़ कम कर देता हूं। और आपको मैं एक बार इसको ये देखिए, कोई भी ठुक ठाक करके देख लीजिए, कहीं से भी कुछ करके देख लीजिए, कोई लूज कांटेक्ट नहीं है। तो इस तरह से आप लोग जो है इसको कर सकते हैं रिपेयर। अब कहीं भी लूज कांटेक्ट नहीं है, कहीं कोई मिसिंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब देख सकते हैं आप यहाँ से। तो ये टीवीएवी कॉर्ड हिल जाएगा तो वो तो आवाज बंद हो ही जाएगा। बाकी जो है इधर से हमारा जो लूज कांटेक्ट था वो मैंने सारा कर दिया है। ठीक है, फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।